हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल साहिल कम्युनिकेशन में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में IteL A23 मोबाइल की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। मैं आपको इस वीडियो में इसके कुछ फीचर्स और इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा। चलो शुरू करते हैं। इस मोबाइल में आपको एंड्रॉयड वर्जन 8.1 ओरियो मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। ये फ़ोन 4G है। इसमें आप जियो की सिम भी चला सकते हैं। इस मोबाइल की डिस्प्ले 5 इंच की है। इसमें आपको स्मार्ट फेस अनलॉक का फीचर भी मिल जाता है। इस मोबाइल में आपको 1 GB की रैम मिल जाती है और उसके साथ इसमें 8 GB की इंटरनल मेमोरी है इसकी। यह फ़ोन आपको हमारी शॉप पर 4500 की रेंज में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, अब मैं इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। आप प्लीज़ वीडियो में आगे बने रहिए। मोबाइल में 2-3 कलर आते हैं। आज हम आपको ब्लू कलर का मोबाइल खोल के दिखाएंगे। इस फ़ोन की काफ़ी प्यारी लुक है। इस मोबाइल की कैमरे की लुक भी काफ़ी अच्छी है। इसमें आपको फ्लैश लाइट भी मिल जाती है और सेल्फी कैमरे में भी फ्लैश लाइट मिल जाती है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इसमें ब्यूटी मोड का ऑप्शन भी मिल जाता है आपको। इसकी 5 इंच की डिस्प्ले है और स्मार्ट फेस अनलॉक भी है इसमें। ये मैं आपको स्टार्टिंग में वीडियो में बता चुका हूँ। चलो फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं वीडियो में। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके साथ क्या क्या आता है। इसमें आपको एक कवर मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसके साथ आपको एक चार्जिंग अडेप्टर मिल जाता है। इसके साथ आपको एक USB डाटा केबल भी मिल जाती है। इसमें आपको 2050 mAh की बैटरी मिल जाती है, जो कि ठीक ठाक चल जाती है। इसमें आपको यूजर मेन्यू मिल जाती है, जिसमें इसके फेस अनलॉक वगैरह और कुछ फीचर्स और कुछ सेटिंग के बारे में लिखा होता है। आप देख के अपने फ़ोन में सेटिंग कर सकते हैं। इसमें आपको एक वारंटी कार्ड मिल जाता है। चलो फ्रेंड्स, मैं आपको ये फ़ोन ऑन करके दिखाता हूँ। अगर आपको इस मोबाइल के बारे में और कुछ जानना हो तो मैं नीचे कमेंट बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर दे दूँगा। आप हमें कॉल करके इस मोबाइल के बारे में और कुछ जान सकते हैं, जो आपके मन में क्वेश्चन हो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना, कमेंट करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।